जैसे ही छोटी बिल्ली और उसकी मां रात को घर लौट रही थीं, एक भूत ने उन्हें देख लिया। वह गुब्बारा लेकर उनके घर की ओर बढ़ा। उसने गुब्बारे से छोटी बिल्ली को ललचाया, पकड़ा और भाग गया। मां उसके पीछे दौड़ी, लेकिन भूत ने बिल्ली को जेल में बंद कर दिया। मां बहुत परेशान हो गई। उसने पुलिस को बुलाया और भूत फिर से आ गया। चाकू लेकर वह मां पर हमला करने आया, लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपनी मां से प्यार करते हैं तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। फिर पुलिस आई और भूत को पकड़कर जेल में डाल दिया।